नज़ला ज़ुकाम खांसी का एक बेहतरीन इलाज। जी हाँ, एक बेहतरीन कहवा रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले पानी को अच्छे से बॉयल आ लेने देना है और उसके बाद इसमें अदरक के टुकड़े डाल देंगे और अच्छे से बॉयल कर लेंगे। उसके बाद हमने स्पाइसेस डाले हैं जो कि आपको स्क्रीन पर मेंशन है और ये स्पाइसेस यूज करते हुए एक बेहतरीन कहवा तैयार होने वाला है जिससे नज़ला ज़ुकाम और खांसी का बेहतरीन इलाज भी है। और इस कहवे को अच्छी तरह बॉयल आने देंगे और उस पर ज़रूरत चीनी ऐड करने के बाद अपनी फैमिली को सर्व कीजिए और यकीन जानिए इससे नज़ला ज़ुकाम और खांसी का बेहतरीन इलाज होगा। सो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बाय बाय।